हेलो मिस्टर त्रिमूर्ति साहब, मूर्ति के माफी खड़े मत रहिए, आके अपना फोन उठाइए। मिस्टर त्रिमूर्ति जी प्लीज पिकअप द कॉल। आपके नाना जी का फोन आ रहा है, त्रिमूर्ति जी प्लीज फोन उठाइए ना। त्रिमूर्ति साहब प्लीज पिकअप द कॉल। हेलो त्रिमूर्ति सर प्लीज फोन उठा लीजिए। आपका फोन कब से बज रहा है त्रिमूर्ति जी, प्लीज फोन उठा लीजिए ना।